हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल गैजेट इज़ लाइफ। आज मैं अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करूँगा आरसी कार जिसका स्पीड है 30 km/h। चैनल में जो भी नया हो प्लीज़ सब्सक्राइब द बटन और पास में जो बेल आइकन है उस ज़रूर क्लिक कीजिए, क्योंकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर कीजिए। ये है आरसी कार का बॉक्स। अभी बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। ये है आरसी ऑफ रोड कार और देखते हैं बॉक्स में क्या क्या है। चलो, बॉक्स में है एक रिमोट, एक चार्जेबल बैटरी और एक चार्जर। अभी कार को पूरा ओपन कर लेते हैं। अभी कार हो गया ओपन। ये है कार का रिचार्जेबल बैटरी और एक चार्जर है। ये एक प्लग सिस्टम है, प्लग को ऐसे लगा के फिर चार्जर यूज़ करना पड़ेगा। आरसी कार का वेट है 1.07 kg। कार का जो रिचार्जेबल बैटरी है वो बैटरी यहाँ पे लगा लेते हैं। यहाँ पे भी प्लग सिस्टम है, प्लग को ऐसे लगा के फिर यूज़ करना पड़ेगा। इस बैटरी का चार्जिंग टाइम है 2 आवर्स। 2 आवर्स चार्ज देने से कार 30 to 40 मिनट्स आराम से चल जाएगा। कार का 4 व्हीली ड्राइव होता है। ये रिमोट आता है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ के साथ और इसका रेंज है 50 to 60 मीटर। ये जो रिमोट का बैटरी है, ये रिमोट का बैटरी कंपनी नहीं देता है और इस रिमोट का रेंज 60 to 70 मीटर। ये है रिमोट का पावर ऑन बटन। ये सामने क्लिक करने से आगे जाएगा कार और पीछे क्लिक करने से कार पीछे जाएगा। और ये व्हील सामने घुमाने से कार राइट साइड जाएगा और पीछे घुमाने से कार लेफ्ट साइड जाएगा। सो लेट्स स्टार्ट फॉर टेस्ट राइड।
it.